तो क्या हाल है दोस्तों आप सभी के। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन में आवाज़ को कैसे बूस्ट कर सकते हैं। यदि आपके फ़ोन में बहुत कम आवाज़ आती है तो बस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगी दोस्तों। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यदि आपके फ़ोन में बहुत कम आवाज़ आती है, चाहे आप किसी व्यक्ति से कॉल पर बात कर रहे हों, चाहे आप दोस्तों गाना सुन रहे हों, वीडियो देख रहे हों, बहुत कम आवाज़ आ रही है, तो ये ट्रिक फ़ॉलो कर लीजिएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर आप देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल स्पीकर में जो आवाज़ आती है ना, बाहर के स्पीकर में, उस टाइप से आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी, यानी कि आपके फ़ोन का स्पीकर भी खराब हो सकता है, इतनी तेज़ आवाज़ आ जाएगी दोस्तों आपके फ़ोन में। तो आपको करना क्या है, मैं तरीका बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप वीडियो लाइक करके कमेंट बॉक्स में वॉल्यूम लिख दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, यदि आपके किसी भी फ्रेंड्स के साथ में वॉल्यूम वाली प्रॉब्लम्स है तो उसको शेयर कर दीजिएगा। अब आपको जाना है आपके फ़ोन के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर पे जाने के बाद सर्च बार वाला ये जो ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना। यहाँ आपको सर्च क्या करना है, यहाँ सर्च करना है आपको वॉल्यूम बूस्टर। ये आप सर्च कीजिएगा, ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं वॉल्यूम बूस्टर, ये वाला एप्लीकेशन। अब इसको डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड करने के बाद में आप बैक में आइएगा और यहाँ पर ये रहा वो एप्लीकेशन, हम इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप देखिए अलाउ वॉल्यूम बूस्टर गुडेव टू सेंड यू नोटिफिकेशन, हम यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर वॉल्यूम कितनी है, 7% वॉल्यूम इंक्रीज है। हम यहाँ पे इसको इस तरीके से बढ़ाकर 100% कर देंगे। इसके बाद में हम यहाँ पर बूस्ट करेंगे, यानी अब जो ये तो वॉल्यूम हमारे फ़ोन की 100% है, यानी कि जो मोबाइल की वॉल्यूम है वो तो हमने बढ़ा दी 100%, लेकिन अब हमको एक्स्ट्रा बूस्ट करनी है, यानी एक्स्ट्रा यहाँ पे आवाज़ बढ़ानी है, तो हम यहाँ पे इसको इस टाइप से बढ़ा देंगे। अब यहाँ पर हम केवल 60% बूस्ट कर सकते हैं इस जगह पर, आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है ये खुद बोलता है कि आप अपने फ़ोन की वॉल्यूम को 40% तक रखिएगा दोस्तों। यहाँ आप पढ़ सकते हैं, वार्निंग लिखी हुई है, प्लेइंग ऑडियो एट हाई वॉल्यूम्स में डैमेज स्पीकर्स हियरिंग, ऑल यूज इज एट योर ओन रिस्क, पर्टिकुलरली बिवेयर ऑफ बूस्ट अबव 40% स्पेशली विद म्यूजिक। यानी कि जब आप गाना सुन रहे हैं और गाना सुनते टाइम आप 40% से ज़्यादा वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं, बूस्ट करते हैं यहाँ पे, तो आपके फ़ोन का स्पीकर खराब भी हो सकता है, डैमेज हो सकता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे मैंने पहले ही बोला था कि आपके मोबाइल का स्पीकर खराब भी हो सकता है, इतनी तेज़ आवाज़ आएगी आपके फ़ोन में। तो यहाँ पे आप 40% ही रखिएगा, क्योंकि ये 40% ही बोल रहा है यहाँ पे। लेकिन फिर भी यदि आप अपनी रिस्क पर 100% तक बढ़ाना चाहते हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ आपको सेटिंग्स का ये ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करना और यहाँ आपको मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे हमने 60% बढ़ा रखी है, आप 40% भी बढ़ा सकते हैं, 30% भी बढ़ा सकते हैं और 100% भी बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हम 100% बढ़ा लेते हैं। यहाँ आप देखिए 100% हमने इंक्रीज़ कर ली, बैक में आ जाएँगे। ठीक है गाइज़, अब यहाँ पे ये 40% है, अब यहाँ पे आप देखिए ये 100% हो गई, ठीक है? तो ये 100% हमने वॉल्यूम यहाँ पे इंक्रीज़ कर ली है। अब आप गाना सुनिए, चाहे किसी भी व्यक्ति से फ़ोन पर बात कीजिए, यदि बहुत कम आवाज़ आती थी ना, दोस्तों वो अब यहाँ पे बहुत तेज़ आवाज़ आने लगेगी, यानी कि आपके फ़ोन का स्पीकर भी खराब हो सकता है, ये एप्लीकेशन खुद बोलता है। अब आप बोलेंगे कि इस एप्लीकेशन को हम डाउनलोड क्यों करें? तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे सर्च बार में जाकर के जब आप ये सर्च करेंगे ना, तो यहाँ आप देखिए, इस एप्लीकेशन को 4.3 स्टार रेटिंग दी हुई है और यहाँ पर देखिए 9,45,000 लोगों ने रिव्यू दे रखे हैं इस एप्लीकेशन को और यहाँ पे 50 मिलियन, यानी कि 5 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है। तो इसका मतलब ये है कि ये एप्लीकेशन बहुत ज़बरदस्त है। मैं इसका कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, मुझे ये एप्लीकेशन अच्छा लगता है और ये वेरी यूज़फुल एप्लीकेशन है, इसलिए मैंने आपको बताया है दोस्तों, यदि आपके फ़ोन में आवाज़ कम आती है तो। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में वॉल्यूम लिख दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं गाइस अगली नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।